अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू बेबाजार। बेबाजार लैब के बच्चों के लिए बहुत ही जबरदस्त पोर्टेबल नेबुलाइजर जो कि बच्चों और बड़ों दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप इसको डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर नीचे वाली साइड पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सेल भी डाले जा सकते हैं। इसके अंदर आपको 4 तरह की नोजल्स मिलेंगी। ये एक आपको एक क्लोज नोजल मिलेगी, इसके अलावा एक ओपन नोजल मिलेगी। अगर आप इसको नोजल इस्तेमाल करना चाहें वो भी आसानी से लगाई जा सकती है, या फिर आपको बच्चों के लिए मास्क भी मिलेगा, बड़ों के लिए भी मिलेगा। और इसकी परफॉर्मेंस आप देख के हैरान रह जाएंगे, बहुत ही जबरदस्त आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। आप इसकी थ्रो चेक कर सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त है। अगर आप इसको ऑर्डर करना चाहें, प्रोफाइल पेज के बाय सेक्शन में व्हाट्सएप का नंबर, वेबसाइट का लिंक अवेलेबल है, वहां से डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हैं। ऊपर वाली साइड पे जो है वो पानी डाला जाता है, आप देख सकते हैं। और इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही जबरदस्त है। ऑन ऑफ के लिए यहाँ पे एक बटन भी अवेलेबल है जिसके थ्रू आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया।